इस गरीब किसान के पास एक तोता होता है और इस दादी के पास एक कबूतर होता है। किसान का तोता बहुत सारे अंडे देता है। किसान खुशी से पागल हो जाता है, लेकिन दादी का कबूतर अंडे नहीं देता, तो दादी कबूतर को अंडे देने वाली दवा पिलाती है। फिर एक दिन कबूतर बहुत सारे अंडे देने लगता है और दादी खुश हो जाती हैं और अंडों को बेचने के लिए निकल जाती हैं और दादी बहुत अमीर हो जाती है, जो फिर एक बड़ा फार्म खोल लेती है। लेकिन किसान रोने लगता है।